किनवुड की डबल वॉशिंग मशीन है जो कि फॉर सेल है। बेहतरीन कंडीशन के अंदर इंतहाई कम इस्तेमाल किया गया है। अभी तक इसको रिपेयर भी नहीं कराया गया, कराने की ज़रूरत नहीं पड़ी। वॉशिंग मशीन प्लस ड्रायर है। कंडीशन इसकी बेहतरीन 10/10 है। 19,500 रुपये इसकी डिमांड है। आबिद मार्केट लाहौर इसकी लोकेशन है। अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं या मज़ीद डिटेल के लिए इसके ओनर से रब्ता करें। ओनर की डिटेल पहले कमेंट के अंदर है। शुक्रिया।